फ्रेंड्स, वेलकम टू इंडिया नेचुरल मेडिको। दोस्तों, आज हम बताने जा रहे हैं काली खांसी के उपचार के बारे में। वीडियो नंबर 2 में सबसे पहले काली बकरी का दूध 100 ग्राम से 250 ग्राम तक 2 सप्ताह पीने से काली खांसी ठीक हो जाती है। यह बहुत आसान तरीका है अपनाने का।